बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। आज आपसे एक रेमेडी शेयर करूंगी, नानी और दादी के ज़माने की रेमेडी जो अक्सर अभी भी घरों में बनाई जाती है, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। सोचा आपके साथ शेयर करूं। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि सर्दी की वजह से सबको फ्लू, नज़ला और खांसी हो रही है, इसके लिए ये बेहतरीन है। तो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा देखें, बहुत फ़ायदा होगा आप लोगों को। और जायके में भी टेस्ट लेस नहीं है, बच्चे भी शौक से खा सकते हैं। तो चलते हैं आज की रेमेडी की तरफ। ये ज़बरदस्ती रेमेडी हम कैसे बनाएंगे, आपको रातों रात ज़्यादा फ़र्क महसूस होगा। तो चलते हैं आज की रेमेडी की तरफ। तो रेसिपी को शुरू करते हैं। इस पैन के अंदर हमने 2 चम्मच के करीब देसी घी ऐड किया है। साथ ही हमने यहाँ पे लिया है 1.5 पाव के करीब गुड़। ये इसके अंदर हम ऐड कर देंगे और गुड़ को मेल्ट होने के लिए रख देंगे हम हल्की आंच पे। गुड़ हमारा मेल्ट हो गया हुआ है। अब हम इसके अंदर डालेंगे दालचीनी का पाउडर आधा टीस्पून। और यहाँ हमने अदरक ले ली हुई है, आप देख सकते हैं कितना हमने अदरक का पीस लिया है। ये हम छिलके समेत ही इसके अंदर ऐड कर देंगे, कद्दूकस करके शामिल करेंगे इसके अंदर। छिलके समेत ही हमने इसके अंदर ऐड करना है। हमने पहले अच्छे तरीके से अदरक को धो लिया था, उसके बाद हमने इसे खुश्क किया, फिर इसके अंदर हमने इसके अंदर शामिल करना है। साथ ही हमने इधर ले लिया किशमिश, ये 15 अदद इसके दाने, इनको कटिंग करके ये भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। साथ ही हम इसके अंदर डालेंगे खुश्क नारियल, इतना पीस हमने लिया, ये भी हम कद्दूकस करके ऐड करेंगे। छोटे बड़े सभी ये ले सकते हैं। जिन बच्चों को नज़ला, ज़ुकाम, खांसी वगैरह, इससे बहुत ही फ़ायदा होगा बच्चों को। इसी तरह करके हम सारी कद्दूकस करके डाल लेंगे। अब हम इसके अंदर सौंफ डालेंगे 1 टीस्पून के करीब, ये भी ऐड कर देंगे। सर्दियाँ जो है वो स्टोर भी कर सकते हैं। अगर बच्चों को नज़ला, खांसी नहीं भी है तो आप फिर भी बच्चों को हफ्ते में 1 दफ़ा दें, उन्हें इस चीज़ का मसला होगा ही नहीं। मैं इसे ऐसे ही बनाकर रख लेती हूँ, बच्चे कैंडी समझकर खा जाते हैं। बिल्कुल स्लो आंच पर भूनेंगे सारी चीज़ों को पकाना। बिल्कुल हमने इसको स्लो आंच पर भूनना है, ताकि सारी चीज़ों को पकाना है, ताकि इसका तमाम असर गुड़ के अंदर आ जाए। जब इसका गोल्डन सा कलर आ जाएगा तो हम इसको उतार लेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर आ गया। अब हम इसे उतार लेंगे और पैन में ही ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडी होने के बाद ये इकट्ठी होना शुरू हो गई है। अब हम इसे किसी प्लेट में निकाल लेंगे। जी बस ठंडा होने के बाद हम इस तरह लंबाई की शेप में इसको कर लेंगे और यहाँ से इतना थोड़ा सा हम पीस लेंगे और इसकी टॉफ़ी की इसकी हम शेप दे देंगे। इस तरह करके हमने शेप दे देनी है टॉफ़ी की। आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त हमारी कैंडी बनी है। इसको हम एक बटर पेपर में रख लेंगे। इस तरह करके हम इसको बंद कर देंगे। एक ज़बरदस्त हमारी कैंडी बन के तैयार है। इसे साइड पे रख देंगे। इसी तरह करके सारी बना लेंगे हम। छोटे बच्चों को आपने बस इतनी सी देनी है, रोज़ाना रात को खाने के बाद सोने से पहले देनी है, और पानी बिल्कुल नहीं पीना। इस कैंडी को खाने के बाद आपने पानी नहीं पीना, ना ही कोई चीज़ खानी है, और दांत साफ करके सो जाए। रात को आपके गले को काफ़ी फ़ायदा होगा, खुद फील होगा कि खांसी और ज़ुकाम में आराम है। दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर दें। ओके, अल्लाह हाफिज़।